भाई इस गाड़ी का क्रैश हुआ, लगभग गाड़ी पूरी डेड हो चुकी है। पर जो बंदा इस गाड़ी को ड्राइव कर रहा था वो बंदा भी पूरा डेड हो चुका था। पर उस बंदे के मुंह से एक ही आवाज आ रही थी, मेरी गाड़ी कैसी है। हम लड़कों का प्यार ये होता है भाई गाड़ियों से, क्योंकि हम लड़कों को पता है हमारा इस गाड़ी के अलावा और कोई नहीं है। क्यों?